हेलो फ्रेंड्स, तो ये है आपके सामने एक पुरानी अलार्म क्लॉक। जी हाँ दोस्तों, ये विंटेज अलार्म क्लॉक आप देख सकते हो। काफ़ी छोटी और राउंड शेप में शानदार और काफ़ी भारी भी है। पुराने टाइम में दोस्तों हमारे जो लोग थे इन चीज़ों का इस्तेमाल किया करते थे ठीक से टाइम पता लगाने के लिए और अलार्म को सेट करने के लिए। आज ये चीज़ कहीं पे देखने को नहीं मिलती, काफ़ी पुरानी चीज़ें हैं ये। हमने ऐसी क्लॉक तैयार की है, अगर आपको भी ऐसी क्लॉक लेनी है तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना।